शाबाश बच्चों, शादी कैंसिल हो गई ना। ये लो पकड़ो। अब दोबारा शादी कैंसिल करवाने कब आए दीदी? नहीं नहीं, तुम लोग मत जाना वरना वो बुढ़ऊ पकड़ लेगा। चलो जाओ जाओ। याहू! शादी की बर्बादी हो गई ना। तो खुश हो रही है? मैं जब तुझसे झगड़ा करने आता हूँ तू सर पे पल्लू डाल के मेरे पैर छूने चली आती है। तुम मेरे स्वामीनाथ। अरे मैं कोई स्वामीनाथ, प्रेमनाथ, राजेंद्र नाथ नहीं हूँ। अरे कैसे नहीं हो? तुम्हारी मंगनी की पहनाई हुई अंगूठी अब तक मेरी उंगली में है। ये मंगनी की अंगूठी उठा के गटर में फेंक दो और मेरी वार्निंग सुनो, मैं तुमसे शादी नहीं करूंगा। अजी कैसी वार्निंग देने आए हो? इस खकड़े हुए बुढ़ापे में किसी और से शादी कर लोगे ये? अच्छा, सारी जवानी तो तुम पर निछावर कर लीजिए मैंने, फिर मेरे को मिला क्या? जब मैं तुम्हें ये अंगूठी पहनाकर तुम्हारे घर आया तुम्हारे बाप से शादी की बात करने के लिए, तो वो साला इतनी बड़ी बंदूक लेके मेरे पीछे दौड़ा, 20 पहलवान लेके, 40 इतने बड़े बड़े कुत्ते लेके। ये तो अच्छा हुआ मैं क्रिकेट के गार्ड्स बांधा हुआ था, ये तो कुत्ते मेरा इतना गोश्त नोच लेते। चल सीधे खड़े रहे। मेरे को शहर से भगा दिया, मैं भागते भागते दूसरे शहर में चला गया, भूखा मरने लगा। मैंने सोचा कोई धंधा करना चाहिए, मैंने धंधा किया, पैसा कमाया, कमाता गया। तू सीधे खड़ा है, तू क्या कर रही है? मैं कहानी सुना रहा हूँ, म्यूजिक नहीं बजा रहा हूँ। सुनाइए। बहुत पैसा कमाया मगर पता चला कि कमाते कमाते 20 साल गुजर गए। पैसा आया मगर बाल चले गए। अरे अरे। दौलत आई मगर जवानी चली गई। और अब इतनी बर्बादी होने के बाद तू चाहती है मैं तेरे साथ ही शादी करूं फिर? अरे मेरे बाप की गुनाहों की सजा मुझे क्यों दे रहे हो? जब मुझे पता चला कि मेरे बाप ने तुम पे कुत्ते छोड़ दिए थे तो मैंने उसका घर छोड़ दिया और तुम्हारे नाम का मंगलसूत्र पहनकर तुम्हारे इंतजार में काय को पहना मंगलसूत्र मेरे नाम का? क्योंकि भारतीय नारी एक बार जिसके नाम का मंगलसूत्र पहनती है उसके लिए उम्र भर इंतजार करती है। अरे ये सब फिल्मी डायलॉग है, मेरे को नहीं सुनना है। मैं खाली तेरे को वार्निंग देने आया बुढ़ी, मैं तेरे साथ शादी नहीं करूंगा। अबे कैसे नहीं करेगा? देख खुसर, तूने मेरा गिरेबान पकड़ी? अरे अभी तो सिर्फ गिरेबान पकड़ा है, तू शादी तो करके देख, मैं तेरा गला पकड़ लूंगी। तू मेरा गला पकड़ेगी? हाँ, तू औरत जात को समझता क्या है? मैं तेरे टुकड़े करके बोटी बोटी करके किसी कुत्ते को खिला दूंगी। कुत्ते को क्यों, मैं खुद खा जाऊंगी। तू मेरी बोटियां खाएगी? हाँ। अभी तू देख मैं तेरे सामने शादी करके बताता हूँ। अरे ये नकली मूछे, ये नकली बाल लगा के शादी करने चला है क्या? तूने मेरी भवें में मूछी निकाल डाली है, आईना है? अरे मत देख, घबरा जाएगा देख। क्या बात करती है? तेरे बाप ने मेरे घर पे बुलाकर मेरी इज्जत निकाली थी, तूने मेरी भवें मूछे निकाल डाली है। अब मैं शादी करके रहूंगा, देखते रहना। अरे जा कैसे करता है शादी, मैं भी देखती हूँ साला। आज जिंदगी में पहली मरतबा मेरे सर पे पगड़ी टिकी है, इसका मतलब शादी कैंसिल होने का कोई चांस नहीं है। शुरू क्या मनीष मुंह बनाता है? वाह मनीराम वाह, बहुत अच्छे। अरे पाटली वाला तुम यहाँ? हाँ मैं यहाँ। अचानक आज इतने दिनों बाद मुझे यहाँ देखकर हैरानी हो रही है ना? जाहिर बात है, आज दरअसल मेरी जिंदगी में डबल हैरानी का दिन है। देखो ना, अब तुम यहाँ कभी नहीं आए, पहली मर्तबा आ रहे हो, और मेरी शादी 50 मर्तबा कैंसिल हुई, कभी नहीं हुई, आज पहली मर्तबा हो रही है। हाँ मनाओ, खुशियां मनाओ। एक भाई दुख में डूबा हुआ है और दूसरा खुशियां मना रहा है। वाह। कौन दुखी? धनीराम? हाँ धनीराम, मेरा क्लाइंट होते हुए मेरे लिए मेरे भाई से बढ़कर धनीराम, और तुम्हारा भाई होते हुए तुम्हारे लिए कोई हैसियत ना रखने वाला धनीराम। पर उसे क्या दुख है? उसके बेटे हैं, बेटी है, बहू है, वो तो दुनिया का सबसे ज्यादा सुखी आदमी, उसको क्या दुख हो सकता है? मनीराम, तूने अपनी सारी जिंदगी लड़कियों के पीछे भागने में और उनसे शादी करने के चक्कर में गंवा दी। तुझे क्या मालूम कि बच्चों का सुख क्या होता है, और बड़े होकर जब वो सुख छीन लेते हैं तो उसका दुख क्या होता है। यार तू पहले मत बुझा, बता ना क्या हुआ मेरे भाई को? घर उजड़ गया, उसकी सारी औलादें उसका साथ छोड़कर हमेशा के लिए चली गईं। पार्टी वाला, आज से तू मेरे साथ है ना? हर घड़ी हर कदम पर। तो आज से जंग शुरू, मेरे सीधे और शरीफ भाई की हरामी औलाद के खिलाफ हम लोगों की जंग शुरू। क्या करे? तो चल मैं कल ही बंबई पहुंचता हूं। मनीराम जी जल्दी कीजिए, शादी की शुभ घड़ी बीती जा रही है। नहीं पंडित जी,
शादी कैंसिल। क्या तुम और शादी कैंसिल? जी, आज तक लोग मेरी शादी कैंसिल करते आए हैं, आज मैं खुद अपनी शादी कैंसिल करके जा रहा हूं। संभालो, और ये नकली मुझ भी संभालो। हेलो, बुड्ढा घर पे है? अरे तेरा सत्यानाश, वहां है, और आज अपनी शादी खुद कैंसिल करके जा रहा है, इडियट। मालिक, मालिक, आपके भाई मनीराम जी आए हैं। कौन है? मनीराम जी। मनीराम? हाँ, कौन? बाहर नीचे कमरे में। मनी? परसों बाद मिला है रे मनीराम। हाँ भैया, दिल के चक्कर में ऐसा फंसा रहा कि बचपन कब गुजरा और बचपन का कब हुआ पता ही नहीं चला। हाँ, मगर जब बाटी वाले के जरिए ये पता चला कि मेरा भाई दुखी है तो मैं दौड़ा चला है। ए, आंसू पोंछ के चेहरा मत छुपा, तेरी तो परछाई से दर्द की आवाज आ रही है। मैं थक गया हूँ भैया, मैं बहुत थक गया हूँ। और मैं तुझे समझाते समझाते थक गया हूं। जमाना बदल गया है प्यारे। वो पहले जमाने की बात है जब तुम किसी पे एहसान करो तो दुनिया तुम्हारे एहसानों के बदले बिक जाती थी। आज ऐसा जमाना आ गया है कि अगर तुम किसी पे एहसान करोगे तो दुनिया तुमको ही बेच डालेगी। खैर, मैं वो तेरे बड़े बेटे बेटी और बहू की दास्तान तो सुन चुका हूं, मगर वो तेरा छोटा बेटा, क्या नाम है उसका? रोहित। हाँ, सुना वो तो बड़ा नेक वफादार बच्चा था। वो तुझे छोड़ के कैसे चला गया? वो एक लड़की से प्यार करता था, उस लड़की का नाम था सोनिया। देखो, देखा? देखो, आज मेरा दिमाग भट्टी की तरह गर्म है। तुम एक शब्द भी मत बोलना। देखो, आज मैं उसकी कैसी खबर लेता हूँ। सुनो, जवान लड़की है, कोई बच्ची तो है नहीं। जो कुछ पूछना आराम से पूछना, हाथापाई मत करना। मुझे क्या करना है मुझे पता है। तुम्हें मुझे कुछ भी बताने की जरूरत नहीं है। तुम सिर्फ अपनी जुबान को अपने मुंह के बिल में बंद रखना, उसे अंदर ही फड़फड़ाने देना। लगता है आ गई। रुको, मैं उसे ले आऊंगा। क्या हुआ डैडी? नाक पे लग गई। नाक पे लग गई? अरे भाड़ में गई मेरी नाक। यहाँ कलेजे में आग लगी हुई और तुम मुझे मस्का मार कर ठंडा करने की कोशिश कर रही हो। जो सवाल पूछो उसका सीधा सीधा जवाब दो। अभी नहीं डैडी, सुबह पूछेगा। मुझे बहुत नींद आ रही है। नींद आ रही है? यहाँ हमारे रातों की नींद हराम हो गई है और तुम्हें नींद आ रही है? कोई नहीं सोएगा आज। सवाल नंबर 1। मम्मी, रात बहुत हो गई है, कल पूछ लेना। मैंने तुम्हें वार्निंग दी थी कि अपने मुंह के बिल में से अपनी जबान को बाहर मत निकालो। आइंदा निकालोगी तो काट डालूंगा। चलो तुम वहां चलो, चलो, कम ऑन। अब मैं तुमसे जो जो सवाल पूछता जाऊं उसका तुम मुझे सही सही जवाब देती जाओ। आज सुबह कॉलेज के बहाने तुम उस लड़के के साथ, मेरा मतलब है उस लफंगे के साथ, क्या नाम है उसका? रोहित। जबड़े फाड़ कर रोहित बोलने की जरूरत नहीं है। उस रोहित के साथ तुम सुबह 8:30 बजे घर से निकली और रात को 1:30 बजे तुम वापस लौटी। अब मैं ये जानना चाहता हूँ कि उस दरमियान तुम कहाँ थी और उसके साथ क्या करती थी, और सारी डिटेल्स में जानना चाहता हूँ। सारी डिटेल्स? हाँ, एक एक सेकंड की डिटेल चाहिए कि तुम कहाँ गई थी। तो ठीक है, सुनिए। सुबह जब मैं मोटरसाइकिल पर बैठी तो डैडी, रोहित क्या मोटरसाइकिल चलाता है? आप कभी उसकी मोटरसाइकिल पर बैठिए, ऐसी मोटरसाइकिल चलाता है कि पायलट भी प्लेन क्या चलाता होगा। क्या बात करती हो? आपकी कसम डैडी। सड़क पे ट्रैफिक जाम, वो पतली पतली गलियों में से, कार की छतों पे से, लोगों के घरों में से ऐसे मोटरसाइकिल ले गया डैडी, अगर आप होते तो उड़कर उसका मुंह चूम लेते। और वो तो आपका फैन है, कहता है कि सारे शहर में एक ही वकील है और वो है मिस्टर चैटर्जी, और बाकी सब तो घसियारे हैं। क्या बात है? सुना घसियारन?
यहाँ लोग हमारी तारीफों के पुल बांधते हैं और तुम हो जो टाइम बम लगाकर पुल को उड़ा देती हो, घसियारन। और बताओ बेटी। अच्छा तो डैडी जाओ। अरे जाओ जाओ बेटी, तुम थक गई होगी, जाओ जाओ। गुड नाइट डैडी। गुड नाइट, गुड नाइट, गुड नाइट। तब सो गए। भूख लगी है, खाना है, खाना है। थैंक यू लखपतिया। लखपतिया, दादी सो गए? मामा हाँ सो गए। सो गए। मेरे बारे में कुछ पूछ रहे थे? हाँ वो क्या है, पूछ रहे थे कि कह रहे थे कि मेरा लड़का बड़ा हो गया है, रात को घूमता है, देरी से वापस आता है और वो बड़े खुश है वो। खुश? हाँ। क्या बात कर रहे हो लखपतिया? पिताजी, आप? वो मैं अपने दोस्त के घर गया था पार्टी में, वहां देर हो गई, फिर वो मोटरसाइकिल खराब हो गई, मैं धक्का मार मार के घर लाया। क्या नाम उस लड़की का? सोनिया। नहीं लड़की, कोई लड़की नहीं पिताजी। कोई। कहाँ मिली थी वो डिस्को में। नहीं लाइब्रेरी में। नहीं कॉलेज के लाइब्रेरी। उसे कहना कि अपने माँ बाप को लेकर यहाँ, मैं उनसे बात करना चाहता हूँ। किस लिए? सजा दी जाएगी तुमको। क्यों? चोरी की है तुमने। हमने कोई चोरी नहीं की। आधी रात को माँ बाप से छुप कर घूमते हैं, चोरी नहीं है। ऐसी सजा दूंगा, जिंदगी भर याद रखोगी तुम। सजा देंगे? कैसी? मैं तुम दोनों की शादी करा दूंगा। नहीं कराना। नहीं शादी शादी शादी।